दोस्तों कई बार क्या होता है कि हम जब अपनी गाड़ी डाउन में ले जा रहे होते हैं, ढलान में जब हम अपनी गाड़ी ले जा रहे होते हैं, तो अगर कहीं पर पत्थर आ जाते हैं रोड के किनारे और कोई नीचे से गाड़ी आ रही है और आपको उस तरफ थोड़ा साइड में अपनी गाड़ी अगर आपने करनी होती है, पत्थर है और छोटे छोटे पत्थर हैं अगर आ जाते हैं, तो आप ब्रेक अगर लगाते हैं तो आपका ब्रेक आपको बैक मारता है। मतलब ऐसा लगता है कि ब्रेक पीछे की तरफ आपके पाँव को धकेल रहा है। तो ऐसा हमें जब महसूस होता है तो ये कोई ब्रेक का फॉल्ट नहीं होता है, ये एक्चुअली ABS काम कर रहा होता है। ढलान में अगर अचानक कोई गाड़ी ऊपर आ जाए और अगर ढलान है, ढलान में आप नीचे जा रहे हैं और गाड़ी सामने से आ रही है और आपको अचानक ब्रेक मारने पड़ रहे हैं और आप अपनी गाड़ी को थोड़ा सा रोड से नीचे उतार रहे हैं और वहाँ पे अगर पत्थर वत्थर हैं, तो आप जब ब्रेक मारते हैं तो ऐसे में जो आपकी गाड़ी जब स्लाइड करती है, फिसलती है, और उस वक्त जब आप ब्रेक मारते हैं तो आपका ब्रेक आपको बैक मारता है। और ये कोई ब्रेक का फॉल्ट नहीं है, ये ABS वर्क कर रहा होता है। ABS आपको ब्रेक लेने से थोड़ा सा रोकता है और आपके स्टीयरिंग को फ्री करता है ताकि आप आराम से अपनी स्टीयरिंग को सही डायरेक्शन में ले जा सके, स्टीयरिंग को काट सके। स्टीयरिंग लॉक नहीं हो पाता उस टाइम में। तो ये है, मैंने भी बहुत बार महसूस किया है और मैंने इसके बारे में पता किया तो मुझे ये जानकारी मिली कि ये एक ABS फंक्शन है। तो आइंदा से जब भी आपकी गाड़ी में इस तरह से कोई हरकत होगी, खासकर ढलान में होता है, मैंने ढलान में बहुत महसूस किया है कि ढलान है, फास्ट गाड़ी चल रही है और अचानक से कोई गाड़ी सामने आती है और आप ब्रेक मारते हैं, बजरी है, पत्थर है, तो उस जगह पे आपकी गाड़ी का ब्रेक जो है वो आपको रिस्पॉन्स पूरा करता है, लेकिन बार बार एक तरीके से पुश बैक मार रहा होता है। ठीक है, तो इसमें घबराना नहीं है, ये एक ABS सिस्टम है। थैंक यू दोस्तों।